हेलो फ्रेंड्स, सीड क्रिएटिव आइडिया के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में सोल्डरिंग आयरन के मदद से एक रूम हीटर बनाएंगे जो कि बहुत ही कम बिजली पर चलेगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाइए ताकि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। तो इसको बनाने के लिए हमें इस तरह का एक सोल्डरिंग आयरन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। आप पुराने सोल्डरिंग आयरन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर मेरे एक 25 वाट का सोल्डरिंग आयरन का इस्तेमाल किया है। तो अब हम इसको खोल लेते हैं। खोलने के लिए उसके जो 3 स्क्रू हैं हमें उसको अनस्क्रू करने पड़ेंगे। तो उसको मैं अच्छे से खोल लेता हूँ। देखिए दोस्तों, ये खुल चुका है। खुलने के बाद उसका जो केबल है उसको भी हम अलग कर लेंगे। तो देखिए, उसके बाद मैंने यहाँ पर 1 mm का कॉपर का वायर का इस्तेमाल किया है। इस कॉपर के वायर को मैंने यहाँ पर इस तरह से लगा लिया है। देखिए, उसके बाद उसका जो टिप है, सोल्डरिंग का टिप, उसको हमें अलग कर लेना है। तो देखिए, मैंने यहाँ पर ये अलग कर लिया है। उसके बाद हमें इस तरह का एक एल्यूमिनियम का शीट चाहिए। देखिए, ये पतला एल्यूमिनियम का एक शीट है। अब हमें उसको बराबर करके 2 हिस्सों में काट लेना है। तो मैंने इसको बराबर कर लिया है और उसको कैंची के मदद से यहाँ पर हम काट लेंगे। देखिए, मैंने यहाँ पर उसको बराबर 2 हिस्सों में काट लिया है। काट लेने के बाद हमें जो सोल्डरिंग आयरन हमने इस तरह का बनाया था उसको हम अब उसके ऊपर इस तरह से रखकर थोड़ा सा जो उसको मोड़ेंगे। तो देखिए, मैंने यहाँ पर ये जो एल्यूमिनियम शीट है उसको इस तरह से मोड़ा है और दूसरे शीट को उसके ऊपर इस तरह से डालेंगे। देखिए, उसको मैंने यहाँ पर इस तरह से डाला है। इसको हमें फिक्स करने के लिए स्क्रू को इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो स्क्रू के लिए मैंने यहाँ पर छेद बना लिए हैं। अब उनमें स्क्रू लगा लेते हैं। देखिए, यहाँ पर स्क्रू लग चुके हैं और मैंने इसको थोड़ा थोड़ा मोड़ लिया है क्योंकि हमें इसको जो उसके बॉडी में लगाने के लिए एक यहाँ पर स्क्रू लगेगा। तो यहाँ पर हमें उसको फिक्स कर देंगे। देखिए, यहाँ पर मैंने उसके बॉडी को बनाने के लिए MDF बोर्ड का इस्तेमाल किया है। उसके सारे डायमेंशन मैंने यहाँ पर दिखाए हैं। तो उसको मैं यहाँ जोड़ लेता हूँ। जोड़ने के बाद मैंने यहाँ पर देखिए एक 12 वोल्ट का DC फैन का इस्तेमाल किया है। मैंने इसको SMPS से निकाला है। आप उसको मार्केट में 40-45 रुपए में खरीद सकते हैं। उसके बाद ये जो हमारा बनाया था सोल्डरिंग आयरन का जो हीटर है उसको यहाँ पर हमें लगाना है। उसके बाद यहाँ पर हमें एक स्विच भी बिठाना है। मैंने यहाँ पर MDF बोर्ड का टुकड़े में इस तरह के एक स्विच को फिट कर लिया है। तो अब हम जो सारे चीजें हैं उसको यहाँ पर रख लेते हैं और उसको अच्छे से फिट कर लेते हैं। तो फैन भी यहाँ पर हम पहले लगा लेते हैं। उसके बाद जो उसका जो एलिमेंट है, मतलब जो हमारा सोल्डरिंग आयरन है, उसको भी यहाँ पर लगा लेते हैं एक स्क्रू के मदद से। उसको यहाँ पर इस तरह से थोड़ा सा टेढ़ा करके यहाँ पर लगा लेते हैं। उसके बाद मैंने इस फैन को घूमने के लिए एक ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल किया है। ये 9 वोल्ट का ट्रांसफार्मर है। उसके साथ मैंने एक ब्रिज रेक्टिफायर भी बनाया है, एक कैपेसिटर और 4 डायोड की मदद से। अब हम उसको भी इसके पीछे यहाँ पर बिठा देंगे और कनेक्शन कर लेते हैं। तो उसके सारे कनेक्शन अब मैं इस तरह से बताता हूँ। तो देखिए, मैंने यहाँ पर एक तार को लिया है जिसमें मैं 220 वोल्ट यहाँ पर दूंगा और ये जो तार है ये डायरेक्ट स्विच में जाके कनेक्ट होता है और स्विच से होते हुए यहाँ पर जो ट्रांसफार्मर है और एक तार जो है सोल्डरिंग आयरन का यहाँ पर कनेक्ट है। उसके बाद दूसरा वायर डायरेक्ट उसका लगा हुआ है और 12 वोल्ट जो चाहिए हमें, 9 वोल्ट जो निकल रहा है यहाँ पर, वो 9 वोल्ट डायरेक्ट जा रहा है ये हमारे DC फैन में। तो सर्किट बहुत ही इजी है। अब हमें उसका जो ऊपर का जो पीस है उसको यहाँ पर
चिपका लेते हैं। तो देखिए हमारा जो रूम हीटर है बनकर रेडी हो चुका है। देखिए ये किस तरह से दिख रहा है। उसके बाद मैंने यहाँ पर देखिए एक प्लग का इस्तेमाल किया है। इस प्लग को अब हम लगा लेते हैं हमने बोर्ड में और ऑन करके देखते हैं कि ये किस तरह से काम करता है। तो इस स्विच को ऑन करने से ये ऑन हो जाएगा। देखिए घूमने लग रहा है। करीब करीब 10 मिनट लेता है ये गर्म होने के लिए। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में बताइए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।